हेलो स्टूडेंट्स, दिस इज़ फिजिक्स सेशन फॉर क्लास नाइन्थ। टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस सम इम्पॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स फ्रॉम एनसीईआरटी एंड एक्सरसाइज। सो लेट अस स्टार्ट विद द क्वेश्चन नंबर टू फ्रॉम एनसीईआरटी एंड एक्सरसाइज। जोसेफ जॉक्स फ्रॉम वन एंड ए टू द अदर एंड बी other end B on a meter of a straight meter road and then road in 2 minutes (2:30) and then turns around (100 meters) reaches to C. Turns around and jogs 100 meters back and reaches to C in another 1 minute. What are Joseph average speed and average velocity in jogging from 1 from A to B, and in second case from A to C. This is the question. Joseph jogs from one end A to the other end B of a straight 300 meter road
in 2 minutes 30 seconds and then turn around and jogs 100 meter back and reaches to C in another 1 minute. What are Joseph's average speed and average velocity in jogging from A to B and from A to C? So let us see this question. Suppose this is point A and he starts from this point and reaches to B, it is 300 meter in time is 2 minutes 30 seconds, and then from B he turns around on the same road 100 meter and he reaches to another point C. Okay, suppose this is C and it is 100 meter back from B point. Now first part is from A to B average speed and average velocity. So from A to B average speed, this is equal to total distance covered upon total time taken, okay, from A to B. Total distance covered is 300 meter and from A to B total time taken is 2 minutes 30 seconds. 2 minutes 30 seconds. So 1 minute means 60 seconds. So 2 minute means 120 and then 30 second 150 second. So total is 300 meter upon 150 second. This is so this is 2 meter per second. It is average speed. And now average velocity since average velocity is equal to displacement upon time taken. So displacement from A to B, it is initial position and it is final position. So this value is the displacement. So in this case from A to B displacement is 300 meter and time taken is 150 second. So this is 2 meter per second. So average velocity from A to B, this is 2 meter per second, and average speed from A to B, this is also 2 meter per second. Okay, in this way we will calculate average speed and average velocity from A to B. And now in the second part, from A to C, average
एवरेज स्पीड इट इज इक्वल टू टोटल डिस्टेंस कवर्ड अपॉन टोटल टाइम टेकन सिंस टोटल डिस्टेंस कवर्ड फ्रॉम ए टू सी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल जोसेफ जॉग्स फ्रॉम ए टू बी 300 meters एंड देन ही टर्न्स बैक 100 meters. सो टोटल डिस्टेंस कवर्ड व्हेन ही रीचेस टू सी दिस इज 300 meters प्लस 100 meters. सो दिस इज टोटल डिस्टेंस कवर्ड इज 400 meters अपॉन टोटल टाइम टेकन. एक्चुअली व्हेन ही टर्न्स 100 meters बैक ही टेक्स अनदर 1 minute. सो 150 seconds प्लस 1 minute दिस इज 210 seconds. ओके 0 0 कैंसिल. दिस इज 1.9. ओके 40/21 यू कैन सॉल्व. 40/21 सो दिस इज 121 एंड देन इट इज 9 इट इज 1 decimal 190. 2 9 = 18 मीन्स 180 एंड 9 1 = 9 9 2 = 18 189. सो दिस इज अप्रॉक्सीमेटली 1.9 meters पर सेकेंड. ओके सो एवरेज स्पीड इज 1.9 meters पर सेकेंड. And now, average velocity, this is equal to displacement upon total time taken. Okay. Displacement is actually displacement means initial position and final position. From A to C, initial position is A and final position is C. So this is the shortest distance, and from A to B it is 300 meters. So from A to C this is 200 meters. So in this case displacement is 200 meters and time taken is 210 seconds. Okay, so this is approx 0.9 meters per second. Okay, you can solve this. 20 divided 21 0.29 = 18 so 9 approximately 0.9. so this is 0.9 meters per second. तो इस क्वेश्चन में आप देख सकते हो कि जोसेफ
एक स्ट्रेट रोड पे जॉगिंग करता है जो कि पॉइंट ए से बी तक जाता है 300 मीटर। पॉइंट ए से बी तक 300 मीटर है एंड और कितना टाइम ले रहा है 2 मिनट 30 सेकेंड एंड देन ही टर्न्स अराउंड 100 मीटर। 100 मीटर उसी रास्ते पर वापस लौटता है इन अनदर 1 मिनट। तो इस केस में हमें एवरेज स्पीड एंड एवरेज वेलोसिटी फ्रॉम ए टू बी ये पता करना है और सेकेंड केस में एवरेज स्पीड एंड एवरेज वेलोसिटी फ्रॉम ए टू सी पता करना है। तो फ्रॉम ए टू बी कैसे सॉल्व करेंगे? एवरेज स्पीड इक्वल टू टोटल डिस्टेंस कवर्ड अपॉन टोटल टाइम टेकन, ये फॉर्मूला ही है। ए से बी तक जब चलता है तो टोटल डिस्टेंस कवर्ड 300 मीटर होगा और जो टोटल टाइम टेकन है 2 मिनट 30 सेकेंड जो कि 150 सेकेंड होगा। तो इस तरह से एवरेज स्पीड 2 मीटर पर सेकेंड आएगा। ओके, नाउ एवरेज वेलोसिटी। अब एवरेज वेलोसिटी के लिए हमें डिस्प्लेसमेंट चाहिए। तो जब ए से बी तक जा रहा है और स्ट्रेट रोड है तो डिस्प्लेसमेंट उसका हो जाएगा ए से बी तक 300 मीटर। सो डिस्प्लेसमेंट इज 300 मीटर एंड टाइम इज 150 सेकेंड। सो एवरेज वेलोसिटी इज 2 मीटर पर सेकेंड। तो इस केस में हम देख रहे हैं कि एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी का जो मैग्नीट्यूड है, मींस जो वैल्यू है, वो इस केस में दोनों सेम है। क्योंकि जब कोई भी बॉडी एक स्ट्रेट लाइन में चलेगी तो उस समय एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी दोनों सेम होगी। अब एवरेज स्पीड फ्रॉम ए टू सी पता करना है। तो देखिए, सबसे पहले जोसेफ ए से बी तक जा रहा है, उसके बाद ये बी से रिटर्न होकर सी पर पहुंचता है। तो जो टोटल डिस्टेंस कवर्ड होगा वो 300 मीटर प्लस 100 मीटर, दिस इज 400 मीटर। और टोटल टाइम में चूंकि 2 मिनट 30 सेकेंड पहले ही टाइम लग चुका है, ही टेक्स 1 मिनट मोर, तो 3 मिनट 30 सेकेंड हो गया जो कि 210 सेकेंड होगा। तो इस तरह से हमें एवरेज स्पीड आ जाएगी। और एवरेज वेलोसिटी के लिए हमें डिस्प्लेसमेंट चाहिए फ्रॉम ए टू सी। तो डिस्प्लेसमेंट के लिए ए इज इनिशियल पोजीशन एंड सी इज फाइनल पोजीशन। तो ए और सी के बीच में जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वही डिस्प्लेसमेंट होगा। तो जब यहाँ से और यहाँ तक 300 मीटर है और ये पोर्शन इतना 100 मीटर है, तो ए से सी तक क्या होगा? 200 मीटर। तो इस तरह से डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा 200 मीटर और टाइम टेकन तो 210 सेकेंड ही रहेगा। तो एवरेज स्पीड आ जाएगी, एवरेज वेलोसिटी आ जाएगा 0.9 मीटर पर सेकेंड। नाउ यू कैन टेक स्क्रीनशॉट ऑफ इट। नाउ सी क्वेश्चन नंबर 3। अब्दुल वाइल driving to school computes his
एवरेज वेलोसिटी ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर। ऑन हिज रिटर्न ट्रिप ड्यू टू less traffic, he computes his average velocity थर्टी किलोमीटर पर आवर। वॉट इज द एवरेज वेलोसिटी फॉर अब्दुल्स ट्रिप? एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड फॉर अब्दुल्स ट्रिप here write average speed here also average speed this is the question okay Abdul while driving to his school computes his average speed 20 kilometer per hour and on his return trip Due to less traffic, he computes his average speed 30 kilometer per hour. What is the average speed for Abdul's trip? Means, suppose, what is the solution for this? Suppose, this is his home and this is his school okay so when he goes from home to school his average speed is and suppose distance is not given from home to school distance is not given so let it is x kilometer and while he was going from home to school his average speed was 20 kilometer per hour and when he returns from school to home due to less traffic he computes his average speed 30 kilometer per hour okay So as you know you have to calculate average speed for Abdul's trip it means total distance covered and total time taken you have to calculate this so time taken from home to school this is
टाइम टेकन इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस कवर्ड इज x किलोमीटर एंड टाइम टेकन इज सॉरी स्पीड इज 20 किलोमीटर पर आवर. सो टाइम इज x बाई 20 आवर. दिस इज द टाइम टेकन फ्रॉम होम टू स्कूल. लाइकवाइज यू हैव टू कैलकुलेट टाइम टेकन फ्रॉम स्कूल टू होम. दिस इज डिस्टेंस कवर्ड अपॉन टाइम टेकन सॉरी डिस्टेंस कवर्ड अपॉन स्पीड. डिस्टेंस कवर्ड इज अगेन x किलोमीटर एंड स्पीड इज 30 किलोमीटर पर आवर. दिस इज इक्वल टू x बाई 30 आवर. ओके सो नाउ यू हैव टाइम टेकन फ्रॉम होम टू स्कूल एंड टाइम टेकन फ्रॉम स्कूल टू होम. सो एवरेज स्पीड, सो टोटल टाइम टेकन, सपोज टोटल टाइम टेकन, दिस इज x बाई 20 प्लस x बाई 30, दिस मच आर. यू कैन राइट दिस LCM इज 60, 23 जा 3x प्लस 2x, दिस इज एक्चुअली 5x बाई 60 आर. और यू कैन राइट 1 बाई 12. सो दिस इज x बाई 12 आर. सो टोटल टाइम टेकन इज x बाई 12 आर. सिंस एवरेज स्पीड इट इज इक्वल टू टोटल डिस्टेंस कवर्ड अपॉन टोटल टाइम टेकन ड्यूरिंग हिज ट्रिप. द डिस्टेंस ऑफ स्कूल फ्रॉम होम इज x किलोमीटर. सो व्हेन ही रिटर्न्स फ्रॉम होम टू स्कूल टू होम अगेन ही कवर्स x किलोमीटर डिस्टेंस. सो टोटल डिस्टेंस कवर्ड इट विल बी 2x किलोमीटर एंड टोटल टाइम टेकन इज x बाई 12 आवर. सो इफ यू सॉल्व दिस वैल्यू 2x इंटू 12 अपॉन x, दिस मच किलोमीटर पर आवर. x x कैंसिल आउट, दिस इज 24 किलोमीटर पर आवर. ओके सो इन दिस क्वेश्चन अब्दुल जिस समय होम से स्कूल जा रहा है उस समय उसकी एवरेज स्पीड 20 किलोमीटर पर आवर है. रिटर्निंग ट्रिप में लेस ट्रैफिक होने की वजह से उसकी एवरेज स्पीड 30 किलोमीटर पर आवर हो जाती है. तो व्हाट इज़ द एवरेज स्पीड फॉर अब्दुल्स ट्रिप. ओके तो ये पता करने के लिए, क्योंकि एवरेज स्पीड का मतलब होता है टोटल डिस्टेंस कवर्ड अपॉन टोटल टाइम टेकन. ओके तो टाइम टेकन निकालना है जब वो होम से स्कूल जा रहा है. तो दिस इज डिस्टेंस अपॉन स्पीड. तो डिस्टेंस कितना होगा, क्योंकि डिस्टेंस गिवन नहीं है, तो हम सपोज करेंगे कि डिस्टेंस इज x किलोमीटर.
तो x किलोमीटर अपॉन 20 किलोमीटर पर आवर, दिस इज x बाई 20 आवर। ठीक उसी तरह टाइम टेकन फ्रॉम स्कूल टू होम, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, और ये आएगा x बाई 30 आवर। तो टोटल टाइम टेकन हम इस तरह कैलकुलेट कर लेंगे x बाई 12 आवर आ जाएगा, क्योंकि एवरेज स्पीड इक्वल टू टोटल डिस्टेंस कवर्ड। अब टोटल डिस्टेंस कवर्ड क्या है, x किलोमीटर डिस्टेंस है होम टू स्कूल, तो वापस आते समय भी x किलोमीटर कवर करेगा, तो टोटल डिस्टेंस 2x किलोमीटर होगा और टोटल टाइम x बाई 12 आवर। तो आफ्टर सॉल्विंग दिस वैल्यू 24 किलोमीटर पर आवर विल बी द एवरेज स्पीड। नाउ यू कैन टेक स्क्रीनशॉट ऑफ इट। नाउ इन दिस क्वेश्चन टोटल टाइम टेकन इज x बाई 12 आर, ओके। सो इन दिस वे यू कैन फाइंड आउट एवरेज स्पीड ड्यूरिंग द एंटायर ट्रिप। नाउ दिस क्लास इज ओवर हियर एंड वी विल डिस्कस सम अदर इम्पॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स इन द नेक्स्ट क्लास। थैंक यू स्टूडेंट्स।